बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फेवरेट फूड चैनल देखने वाले तमाम व्यूज़ को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। गाइस, आज हम बहुत ही मज़ेदार हेल्दी नाश्ता बनाने वाले हैं जो कि क्विकली बन जाता है और बहुत ही मज़े का भी बनता है। एक बार लाजमी ट्राई कीजिएगा। स्टार्ट करने से पहले फेवरेट फूड चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच जाए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार करके मुझे लाजमी बताइएगा। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए फेवरेट फूड चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।